अरे भैया पहले किसी और से काम कराया हुआ क्या? जिसने भी करे ना बहुत बेकार करा है, इसमें तो कचरा फंसा हुआ है। पर मेरे को टंकी दिखा दो, उसके बाद बता पाऊंगा क्या दिक्कत है। लो भैया पाइप ही लगा के गया। किससे काम कराया आपने? पहले बहुत बेकार काम करा, लगता है पैसे लूट गया आपके। मैं कर दूंगा, 500 रुपये खर्चा आएगा भैया, लेकिन आज नहीं कल ही कर पाऊंगा। अरे भैया आप घर की सफाई रखते नहीं हो क्या? खराब हो गया या पता नहीं कैसे यूज कर रहे हो। इसको बदल दूंगा ना, एकदम ठीक हो जाएगा, टेंशन की बात नहीं है। अरे भैया अंदर तो बहुत गंदा है, इसलिए से गंदा पानी आ रहा है। आप इसकी सफाई कराओ, पानी ठीक हो जाएगा, मैं कर दूंगा, टेंशन ना लो आप। अरे भैया ये भी खराब है यार, एक काम करो, कल मैं आता हूँ ना, सारा काम ठीक से कर जाऊंगा, टेंशन ना लो। चलो ठीक है भैया, और कोई काम था ना, कल आके सारे काम कर दूंगा आपके। भैया पैसे तो बता दो, कितने लगेंगे? अरे भैया आपसे ज्यादा लूंगा क्या? बाकी से कम ही लूंगा, टेंशन ना लो पैसों की, और काम की मत लेना, कल आके सब ठीक कर दूंगा, टेंशन ना लो।